मुस्लिम दलित आणि ख्रिश्चन समाजाला लक्ष केंद्रित केलं जात आहे खासदार इम्तियाज इम्तियाज जलील जलील यांची पत्रकार पत्रकार परिषद परिषद खासदार माहिती देताना ते बोलत होते एमआयएमचे राष्ट्राध्यक्ष बॅरिस्टर असुदुद्दीन ओवेसी यांची विशाल जाहीर सभेला संबोधित करण्यासाठी ते अकोल्यात पोहोचले असून चीफ चेदुद्दीन ओवेसी यांचीही सभा अकोल्यात होणार आहे यामुळे पक्षाच्या वतीने त्यांनी पत्रकारांसमोर आपलं म्हणणं मांडलं ज्यात त्यांनी आगामी लोकसभा निवडणुकीत एम विदर्भातील चार जागांवर निवडणूक लढवणार असल्याचं खासदार इम्तियाज जलील यांनी पत्रकार परिषदेमध्ये माहिती दिली तसेच पक्ष अधिक मजबूत करण्यासाठी प्रयत्न केले जातील सध्या देशामध्ये वेगळंच वातावरण चालू आहे एक तर तुरुंगात जा किंवा भाजपमध्ये या असं सुरू झालंय त्यामुळे या गोष्टीचा एम आय काही फरक पडत नसला तर एमआयएम ला हलक्यात घेऊ नका असंही ते म्हणाले सरकारी यंत्रणांचा वापर करून जनतेला घाबरवलं जात आहे जाती धर्माच्या नावावर दरारा निर्माण केला जातोय त्यावर मात करण्यासाठी एमआयएम निवडणुकीत मुद्दा राहणार असून ते संपवण्याचं प्राधान्यही आय एमचेच राहणार आहे अशा प्रकारे देशातील महागाई आणि रोजगारावर कोणतीही चर्चा होत नसून केवळ जनतेला थापा देण्याचं काम होत आहे तर दुसरीकडे जनतेला वळवलं आहे अशा प्रकारे देशातील बहुतांश मुस्लिम दलित आणि ख्रिश्चन समाजाला त्यांच्या धार्मिक भावनांसोबतच लक्ष केंद्रित केलं जात असे खासदार ज़लील यांनी अठरा फेब्रुवारी रोजी झालेल्या पत्रकार परिषदेत माहिती दिली अकोला प्रतिनिधी गुलाम मोहसिन हमने अकोला के अंदर आना चाहिए और ये प्रोग्राम तकरीबन मेरे हिसाब से एक दो महीने पहले बन चुका था लेकिन लोकसभा का अधिवेशन आया फिर हमारे पास मेरे पास एक आय जे फेस्टिवल होता है उसकी वजह से मैं डेट नहीं दे पा रहा था आज मौका मिला है यहाँ पर आने का तो मैं मेरे तरफ से कुछ ना बोलते हुए यकीन आप लोगों के मन में बहुत सारे सवाल होंगे तो अगर सवाल जवाब से ही अगर शुरू कर दे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा वो प्लानिंग के हिसाब से हम चार जगह के ऊपर विदर्भा का हमने फाइनल किए हैं जो सहारा जोन का हमने मराठवाड़ा के अंदर कहाँ कहाँ लेने का है विदर्भा के अंदर कहाँ लेना है बेसिकली जो दूर के एरिया है वो दूर के एरिया को हम पहले कवर करना चाह रहे हैं जहाँ से हमारे को डायरेक्ट फ्लाइट्स नहीं है जहाँ डायरेक्ट फ्लाइट्स नहीं है क्योंकि जैसे ही आचार संहिता लग जाएगी तो फिर भाग दौड़ करना उतना टाइम ये होना तो जहाँ जहाँ पर भी फ्लाइट्स नहीं है डायरेक्ट फ्लाइट्स नहीं है तो वहाँ की हम सभाएं पहले कर रहे हैं ये पूरे महाराष्ट्र के लिए सिर्फ अकोला के हद तक हमारा ये था उस वक्त ही हमको ये समझ में आया था कि विदर्भा की कई सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ पर मेहनत करने की जरूरत है तो इस हिसाब से सिर्फ अकोला है ऐसा नहीं है मतलब अगले हफ्ते हम चंद्रपुर का है अमरावती जाने वाले है नागपुर है जल से उम्मीदवार अभी देखिए ये इसका फैसला जो है ये अवेसी साहब करने वाले हैं कि कितने सीटें हम कहां कहां पे लड़ाने वाले हैं। तो ये इसका जवाब जो है वो तो मैं आज असर साहब आ जाएंगे तो हम बहुत सारी बातों के ऊपर चर्चा करना है अभी तो मेरा भी अटका हुआ है कि मैं कहाँ से लड़ने वाला हूँ पाँच साल पहले की मजलिस और आज की मजलिस के अंदर जमीन आसमान का फर्क है बहुत बहुत ज़्यादा मेहनतें की गई है जो अच्छा काम कर रहे थे उनको आगे बढ़ाया गया है जो नहीं काम कर रहे हैं उनको घर पे बिठाया गया है तो ये हमने फैसले लिए तो यकी जहाँ जहाँ पर भी हमारा ऑर्गेनाइजेशन सेटअप मजबूत रहा है जहाँ पर अच्छा काम हुआ है आखिर में राजनीति के अंदर लोग क्यों आते हैं कि भैया हमको चुनाव लड़ना है हमारे एरिया से चुनाव लड़ने का है ये yes. कार्यकर्ताओं को भी वहाँ पर एक मजबूती मिलती है जब हम चुनाव लड़ते हैं तो कुछ सीटें तो हमने आइडेंटिफाई किए हैं लेकिन कितने अब लड़ना है करके क्योंकि हमारे पास एक ही स्टार है और हर एक की ख्वाहिश रहती है कि वही साहब में आना और कैंपेनिंग करना है करके जबकि हैदराबाद के अंदर पूरे के पूरे जाके बैठने वाले हैं और इसी साहब के पीछे पढ़ने के लिए तो ये सब चीज़ों को कंसिडर करते हुए हम बहुत ही कैलकुलेटेड तरीके से जहाँ बिल्कुल मजबूत है वहीं पर हम पहुँच रहे हैं हमने हमारे लेवल के ऊपर तो करे है हमने रेगुलर बेसिस के ऊपर जो जो भी रिपोर्ट्स आती है आजकल ये देखिए राजनीति के अंदर तीन तरह के नेता होते हैं एक वो होता है जो ज़मीनी स्तर के ऊपर रहता है हर मुद्दे के ऊपर वो ज़मीन पे जाता है दूसरा ये होता है कि वो एक निवेदन लेके जाता है और साथ में मैं तो चार फोटोग्राफर्स को लेके जाता है अधिकारियों को निवेदन देते हुए फोटो खिंचाता है और वो उसकी नेतागिरी होती है और तीसरा आजकल ये है कि यूट्यूब वालों को बताते हैं घर के ड्राइंग रूम के अंदर और हर मुद्दे के ऊपर है तो वो तो अपनी राय मशवरा रख देते हैं तो ये तीन है इसके अंदर तो जो पहला वाला है जो ज़मीन के ऊपर उतरता है वही कामयाब होने वाला है ना तो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके यूट्यूब वालों को बुला के अपना स्टेटमेंट देके या सिर्फ है तो मेमोरेंडम देते हुए फोटो खिंचा के तो ये सच्चाई है आप देते आपको तुँखो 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 ये तो मेरी औरंगाबाद की आवाम मुझे बता सकती है मैंने ऐसा कौन सा मुद्दा नहीं है जिसके लिए मैं रास्ते के ऊपर नहीं उठ रहा हूँ कहाँ तक जिस लेवल के ऊपर लड़ना है आज आप औरंगाबाद के अंदर जाके देखिएगा कि 2019 के अंदर जो लोगों को डर बिठा बिठाया गया था कि अमाय आएगी तो ऐसा हो जाएगा उसके अंदर प्रचार ही ऐसा किया जाता था, था कि हिरवा पैजे का भगवा पैजे खान पीजे का पान पैजे इस तरह के नारे लगाए जाते थे अब वो पूरी तरीके से टोटल ही मतलब बदल चुका है आप आने वाले वक्त के अंदर देखेंगे ये किए है कि अभी जिस तरीके की राजनीति चल रही है दुर्भाग्यवश ये कहिएगा कि हिंदुस्तान के अंदर उन... इतनी घटिया और धानेडी राजनीति किसी राज्य के अंदर नहीं है जो राजनीति आज हम महाराष्ट्र के अंदर देख रहे हैं तो है। ये सच्चा ही तो जो जो लोगों को उठाकर अपनी पार्टी के अंदर भाजपा में चले जा रहे तो ऐसे हालात के अंदर कई सारी कॉन्स्टिट्यूंसीज ऐसी डेवलप हो रही है कि जहाँ पे हमको लगता है कि अरे यार ये भी चलेगा मैदान खुला हो गया तो पिछले पिछले एक दिनों के अंदर जो जो भी राजनीतिक डेवलपमेंट हुए हैं और आने वाले आठ दस दिनों के अंदर जो लोग हमारे को बोलते रहते थे कि ये भाजपा की पीटी है अभी कुछ दिन पहले मैं तो अर्धापुर नांदेड़ में गया था बहुत बड़ा जलसा लिया था वहां पे तो अशोक चौहान ने इससे तो पूछा गया तो बोले हाँ ये भाजपा को जिताने के लिए आए थे बीजेपी की पीटीएम है खुद जाके बीजेपी के गोद में बैठ गए मैं मैं बुरहानपुर गया था मध्य प्रदेश के अंदर तो उस चुना पूरे चुनावी प्रचार के अंदर कम से कम 500 सौ मरतबा कमलनाथ ने बोला बोल की ये बीजेपी की पीटीएम है अब कहाँ जाने का उनका इरादा है कहाँ जा रहे हैं हम तो से ये कांग्रेस एनसीपी के जितने भी सेक्युलर सो कॉल्ड सेक्युलर नेता आहेत आमच्या विदर्भ टाइम्स युट्यूब चॅनल ला करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा आणि राहा आमच्या सोबत अपडेट